ख्यालों में तुम साथ साथ हो, मिलती है जो अचानक मसागात हो। तुम तो दरअसल मीठी सी प्यास हो, लगता है ये हमेशा के तुम आस पास हो। ठहरा है जो लबों पे वो एहसास हो। तेरी अदा अदा पे मरता मैं, वफा वफा सी करता क्यों, हदों से हूँ गुजरता मैं। जरा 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 तुम तो दरअसल सांसों का साज हो, दिल में मेरे छुपा जो